भाई रोम रोम। तो भाई स्वागत है आज एक और वीडियो में। तो भाई 15 अगस्त की तैयारी फुल है, थोड़ी बहुत देर में निकलेंगे। ये भाई जो ट्रैक्टर जा रहे हैं रैली में। तो भाई हम निकलते हैं, मिलते हैं आगे वीडियो में।
तो भाई कल मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।